नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ अच्छे होंगे। मेरा नाम है सनोज कुमार। उमंग स्टडी में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग प्रेजेंट हैं TCS I-1 डिजिटल जोन धनबाद झारखंड के सामने में, और हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि अभी अभी 12 अगस्त 2022 सेकेंड शिफ्ट का RRB NTPC का टाइपिंग टेस्ट दे करके आ चुके हैं। तो आइए हम लोग इन स्टूडेंट से मिलेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर कैसा रहा इन स्टूडेंट्स का आज का एग्जामिनेशन एक्सपीरियंस। तो राधा जी, कैसा रहा आज का एग्जाम एक्सपीरियंस? आज तो सस्पेंस बहुत ज़्यादा क्रिएट हुआ और हम लोग को अंदर बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ा। मतलब हम लोग 12 बजे एंट्री स्टार्ट हुआ था, तो हम तुरंत एंट्री ले लिए क्योंकि डर लग रहा था, पता नहीं क्या होगा नहीं होगा। लेकिन एग्ज़ाम 1:45 बजे के बाद स्टार्ट हुआ है, और बाद में कुछ का बायोमेट्रिक नहीं भी किया तो उसको बाईपास कर दिया। लेट हो रहा था इसी कारण से। हम लोग का नहीं किया, हम लोग का बस आइरिश को बाईपास किया। ये सब चीज़ हुआ। और फिर जैसे कि वो हुआ सिस्टम 1 मिनट का जो ट्रायल था वो मतलब मेरा चालू हो गया ना, पहले ही चालू कर दिए। हमको समझ में ही नहीं आया, हम चालू कर दिए और वो टाइमर चलने लगा। तो हम बोले तो बोला वो आपका ट्रायल वाला, किसी कोई चालू नहीं किया था, मेरा पहले ही हो गया था। तो हम ट्राई भी नहीं किए, हमको सोचते सोचते मेरा टाइम चला गया। फिर 1 मिनट का ब्रेक था, आधा मिनट का नहीं था, 1 मिनट का था। उसके बाद फिर जो चालू हुआ तो हम फिर कर लिए। मेरा 1628 स्ट्रोक हुआ है। मतलब पूरा पैसेज टाइप किए, उसके बाद 2 लाइन करीब और किए होंगे, या 1.5 या 2 लाइन। 1628 हुआ है, 8-10 गलती हुआ होगा ज़्यादा में। बाकी सब ठीक था, लेकिन बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ा। गर्मी, हाथ में पूरा पसीना टाइप का लग रहा था, अजीब सा उमस जैसा। कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? जी भैया, अच्छा एग्ज़ाम ठीक रहा। फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम होने के बाद रीटाइप का ऑप्शन नहीं दे रहा था, लेकिन सेकंड शिफ्ट में इसको सुधार किया है। पैसेज ख़त्म हो जाने के बाद रीटाइप का ऑप्शन था। आदमी एक बार पैसेज कंप्लीट करने के बाद फिर से रीटाइप कर रहा था पैसेज, और लगभग हमने 2200 की स्ट्रोक का टाइप किया है। और एरर परसेंटेज तो कुछ ना कुछ ज़रूर ही होगा उसमें भी। और ओवरऑल ठीक रहा है यहाँ। लेकिन बायोमेट्रिक का जो रजिस्ट्रेशन का तो बहुत समस्या आ रही थी। एक बार में किसी का रजिस्ट्रेशन हो नहीं रहा था, तो बहुत समस्या आई है रजिस्ट्रेशन करने में और बायोमेट्रिक कराने में, बहुत ज़्यादा समस्या आई है। और पैसेज बहुत ज़्यादा, मतलब उसमें स्पेशल कैरेक्टर नहीं थी, बस फुल स्टॉप कॉमा और कैपिटलाइजेशन और स्मॉल लेटर। तो बहुत बड़ी बड़ी नहीं थी पैसेज, बहुत सिंपल और मतलब सरल लैंग्वेज में था जो भी था, इंग्लिश में। और 1500 से ज़्यादा था। और जो एक बार पूरा फुल मैसेज टाइप कर लिया वो रिटाइप भी कर सकता था। और कीबोर्ड भी अच्छी थी, सॉफ्ट, बहुत बढ़िया कीबोर्ड थी। और 10 मिनट में बहुत अच्छा था। मतलब 10 मिनट में आदमी जो प्रैक्टिस करके आया वो कर सकता है बढ़िया से एकदम। इसके लिए क्या बोल रहे दादा? पैसेज का जो हाइप बनाया हुआ था ना कि बहुत ज़्यादा हार्ड आएगा, ऐसा कुछ नहीं था। नॉर्मल जैसे CGL और CHSL में आता है ना पैसेज, वैसा ही था। कीबोर्ड कौन सी कंपनी का दिया? एसर। हाँ, जो लगा हुआ रहता पहले से वही है। कोई स्पेशल कीबोर्ड नहीं है? नहीं, तो वो स्पेशल ही है। वो वाला बोलता है कि ज़्यादा अच्छा रहता है। उसका कीट थोड़ा सा हार्ड था, एकदम सॉफ्ट नहीं था, मतलब मीडियम से हार्ड ही था। कीबोर्ड एसर का था, बढ़िया था। कीबोर्ड में कोई दिक्कत नहीं थी, कीबोर्ड में कोई मतलब इशू नहीं था। कीबोर्ड का थोड़ा टाइट लग रहा है, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, वो भी कर ही लिया। कीबोर्ड का शिकायत करता भी था, तुरंत चेंज कर देता था उसका। और आयसर का कीबोर्ड था, बहुत सॉफ्ट कीबोर्ड था, बहुत और बहुत शानदार। पैसेज भी बहुत छोटा छोटा था और अच्छा था, और बहुत अच्छा गया है टोटल। अच्छा रहा सर। क्या क्या परेशानी हुई? परेशानी बस कुछ नहीं हो, एकदम नॉर्मल, सारा वर्ड जितना नॉर्मल था एकदम। हम लोग को तो डर लग रहा था पहले कि कुछ मतलब टाइपिंग वगैरह कुछ हार्ड वगैरह होगा, लेकिन नॉर्मल था सारा कुछ। लेसन भी इजी था, लेसन भी एकदम इजी लेसन था। लेकिन एग्जाम से पहले बहुत ज़्यादा परेशानी हुआ। किसी का आधार मैच नहीं हो रहा है, तो कभी कुछ हो रहा है, 5-5 जगह जाना पड़ रहा है। सर्वर का इशू बहुत ज़्यादा, सर्वर इशू बहुत ज़्यादा था। क्योंकि हम लोग जो है ना वो फिंगरप्रिंट वगैरह नहीं लिया, सारा कुछ जो है बस पता नहीं कैसे वो करके क्या लिया है, लेकिन फिंगरप्रिंट वगैरह कुछ भी हम लोग का नहीं लिया उसमें। फिंगरप्रिंट साउंड वाला क्या था? मतलब साउंड ज़्यादा नहीं ना हो रहा है। नहीं, साउंड को कोई दिक्कत बहुत नहीं है? ज़्यादा नहीं होगा। मतलब छोटा रहता है ना तो ज़्यादा कंजेस्टेड टाइप का लगता है। ये बड़ा जैसा है ना, फैल अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई बहुत लंबा वर्ड्स वगैरह भी था? बहुत ज़्यादा नहीं, कोई एक आध गो था, वो 8-9 डिजिट का होगा। वो बहुत ज़्यादा 4-5 ही होगा, वो भी ज़्यादा बोल रहे हैं हमको लगता है। 3 या 4 ही होगा 8 डिजिट का। बाकी सब जैसे 6 लेटर का ज़्यादातर होगा, और 1-2 3 4 ऐसे नॉर्मल। दो बार। हाँ। एक बार किए और फिर एक बार किए तो 4 लाइन और गया बस। मतलब 2.5 स्क्रॉल होता है ना। जो पेसेज था पूरा फुल था स्क्रीन में या कोई साइड में था? नहीं, जैसे CGL या CHSL का होता है ना, इतना बड़ा आया आपका, 6 लाइन के करीब एक बार में दिखाया, और नीचे अपना लिखने का। ठीक है, क्लियर है। फॉन्ट साइज आपका
18 का होगा, MS वर्ड का 18 या 20 होगा, उससे इतना नहीं कि छोटा है, एकदम आराम से दिख रहा सब कुछ। स्पेस, और हम तो स्पेस के साथ चले क्योंकि इंटर का कुछ ऑप्शन नहीं दिया हुआ था, मतलब वहाँ पे साइन नहीं था सिंबल, तो हम बोले स्पेस करके, हम लोग सोच के आए थे वैसे। अच्छा, कीबोर्ड में इंटर का ऑप्शन ही नहीं है ना? नहीं, जैसे कि होता है ना जो पैसेज दिया हुआ था वहाँ पे एक इंटर जैसा अगर दे देते हैं तो इंटर दबा देते, कुछ नहीं दिया था तो स्पेस के साथ बढ़ गए आगे। अच्छा, ये फुल स्टॉप और कॉमा वगैरह? बस उसी फुल स्टॉप और कॉमा, और कुछ भी स्पेशल कैरेक्टर नहीं था। अच्छा। बस उतना ही था। 1500 की स्ट्रोक है एक बार में? 1500 समथिंग होगा, क्योंकि हम ना 1.5 लाइन रिपीट किए तो मेरा 1628 चला गया। ठीक है, मतलब इतना हाइप होके नहीं करना है, एकदम रिलैक्स होके कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। मेरा 2174 की स्ट्रोक हुआ है। ज़्यादा टाइप करके ही क्या होगा, अगर ज़्यादा इधर हो जाएगा तो बिना बेकार हो जाएगा, है कि नहीं? जैसे मेरे बगल वाले हैं 1750 की स्ट्रोक मारे हैं, लेकिन वो बोल रहे हैं कि मेरा इधर मतलब कि थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, तो उसमें तो दिक्कत ही है ना, उससे अच्छा थोड़ा कम मारिए, 80 से मारिए आराम से। आप कौन सा लैंग्वेज में टाइपिंग किए? हम इंग्लिश। आप? मेरा भी इंग्लिश था। आपका भी इंग्लिश? हिंदी वाले कोई है यहाँ पे क्या? सारे मैक्सिमम इंग्लिश? हाँ, इंग्लिश ही है ज़्यादातर। ठीक है, और कुछ करना चाहते हैं आप लोग? नहीं, और सब ठीक है। स्टाफ भी टाइप कर सकते हैं? नहीं, मिनिमम एक पैसेज मतलब पूरा एक बार बिना रिपीट किए? यहाँ एक बार पूरा टाइम बच रहा है तो आप ऊपर जाइएगा ना, टाइम बचेगा तो आप जाइए, और एकदम धीरे धीरे फिर दोबारा कीजिए, एक भी गलती मत कीजिए। क्यों करिएगा? क्योंकि आप एक बार तो पैसेज टाइप कर चुके हैं ना, तो आपको और अच्छा है, बेनिफिट है। 300 वर्ड है या 1500 की स्ट्रोक्स? कहने का मतलब वहाँ लिखा हुआ 300 वर्ड है, ये ऐसा नहीं हो सकता 300 वर्ड में ज़्यादा 1500 से ज़्यादा नहीं हो सकता। 1500 से कुछ ज़्यादा की स्ट्रोक होगा, क्योंकि हम बोले ना 1.5 लाइन एक्स्ट्रा रिपीट किए हैं, तो 1628 मेरा चला गया, तो 1.5 लाइन में आपका, हाँ, तो कैसे कोई बैठ के थोड़ी गिनने बैठेगा। ठीक है, थैंक यू, विश ऑल द बेस्ट। तो फ्रेंड्स, ये हम लोगों ने आपके लिए सेकंड शिफ्ट का एग्जामिनेशन रिव्यू लाया। थर्ड शिफ्ट के स्टूडेंट्स की एंट्री ऑलरेडी डिले हो चुकी है, अभी भी शायद गेट ओपन नहीं हुई है, तो गेट नंबर 1 पे स्टूडेंट्स अपने एंट्री का इंतजार कर रहे हैं, और स्टूडेंट्स को जो आज निकाला गया वो गेट नंबर 2 से एग्जिट निकाला गया, जबकि मॉर्निंग के टाइम जो स्टूडेंट्स की एग्जिट हुई थी वो गेट नंबर 1 से हुई थी। तो देखते हैं थर्ड शिफ्ट का भी एग्जामिनेशन रिव्यू हम लोग आपको प्रोवाइड करवाएंगे। ये एग्जामिनेशन रिव्यू आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा। टेस्ट बुक जैसे प्लेटफॉर्म से मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो हमारा कूपन कोड है उमंग 10, इसको आप यूज़ करेंगे, आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक प्रिंट किया हुआ मिलेगा, उसने पे क्लिक करके हमारा कूपन कोड अप्लाई करके आप आसानी से टेस्ट बुक पास को परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।